एक्सीडेंट में अगर किसी इंसान के हाथ या फिर पैर कट जाए तो उसकी पूरी जिंदगी बर्बाद हो जाती है। लेकिन ये है दुनिया का सबसे अनोखा जीव जो अपनी जिंदगी बिगाड़ कर भी बना सकता है। दरअसल इस अनोखे जीव का नाम है एक्सोलॉटल और इनके पास बहुत ही अनोखी पावर्स होती हैं जिन्हें आप सुपर पावर भी बोल सकते हैं, क्योंकि इनका जब कोई अंग कट जाता है तो पहले घाव बंद हो जाता है ताकि उसमें इन्फेक्शन ना फैले और फिर खेल शुरू होता है, क्योंकि उस घाव वाले जगह पर ब्लेस्टीमा नामक सेल्स इकट्ठा होने लगते हैं जो धीरे धीरे बॉडी ऑर्गन को रीजनरेट करना शुरू कर देते हैं। उसमें बोन्स बनने लगते हैं और स्किन्स बनने लगते हैं जो पूरी तरह से ऑर्गन को बना देते हैं।